नमस्कार मित्रों, सर्दियों का मौसम है तो आपको कफ और कोल्ड होना स्वाभाविक है। अगर आपको कफ की प्रॉब्लम है या खांसी की प्रॉब्लम है तो आप अपने लेफ्ट हैंड के रिस्ट पर ब्लू कलर के पेन से यहाँ पर 611 लिखेंगे तो आपकी खांसी की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और अगर कोल्ड की प्रॉब्लम्स है तो आप ब्लू कलर के पेन से 471-593-662 आप लिखेंगे तो आपकी यह दोनों प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और आप इस नंबर को चैट भी कर सकते हैं। चैट करेंगे तो यह प्रॉब्लम आपकी बहुत जल्दी शांत हो जाएगा।